तो क्या आज मैं इस टॉय ट्रेन पर बैठ भी पाऊंगा या फिर नहीं। तो जैसा कि इस वक्त हम लोग है हावड़ा के क्रिएट म्यूजियम में, जहाँ पर चलती है एक छोटी सी टॉय ट्रेन। लेकिन इस टॉय ट्रेन में अभी तक मुझे सिर्फ छोटे बच्चे ही बैठे दिख रहे हैं और मैं हूँ एक 19 साल का बड़ा बच्चा। लेकिन फिर मैं चल देता हूँ इसके स्टेशन की ओर। तो ये ट्रेन चलती है मिनी हावड़ा स्टेशन से मिनी हावड़ा स्टेशन तक। वैसे मैं इसके स्टेशन पर जा ही रहा था कि तभी मुझे दिख जाता है ये, जिसमें पुतलों के जरिए भारतीय रेल के पुराने ऑपरेटिंग सिस्टम को दर्शाया गया है। जैसे कि ये पुतला हरी झंडी और लाल झंडी दिखाकर ट्रेन को सिग्नल दे रहा है और ये है पुराने समय का स्टेशन मास्टर का ड्रेस। खैर, अब मैं आ गया था मिनी हावड़ा स्टेशन पर और एक बार इसकी पटरी का साइज देखो कितना ज्यादा छोटा है। खैर, अब मैं बैठ गया था इस टॉय ट्रेन के सबसे आखिरी डब्बे में, जहाँ से मुझे देखने को मिला एक पुराने समय का सिग्नल, जो कि शायद अब पूरी तरह से गायब हो चुका है। और अब ये ट्रेन पूरी म्यूजियम का चक्कर काटेगी। तब तक के लिए सब्सक्राइब का बटन दबा देना। खैर, अब 5 मिनट के सफर के बाद हम पहुंच गए थे वापस। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।